ज़र्रे बेमकदार से ज्यादा अहमियत नहीं रखता। उन्वान इतना वसी है, इतना मुहीत है, इतना हमगीर है कि अगर साहिबान हयात की जिंदगियां गुजर जाएं और वो सिर्फ हयात पर गुफ्तगू करने की कोशिश करें तो वह हक अदा हो नहीं सकता। बहरहाल क्योंकि एक अहम गुफ्तगू छिड़ी हुई है और किसी नतीजे तक हमको पहुंचना है, इसलिए ज्यादातर मेरी यही तमन्ना रहेगी कि अपने सुनने वालों को आसान से आसान लफ्जों में अपनी बिज़ात के मुताबिक समझा सकूं। सबसे अहम अमर जो याद रखने के काबिल है, यानी वो इस मजलिस के लिए, हर मजलिस के लिए नहीं, आपकी हर इबादत के लिए नहीं, आपकी तमाम जिंदगी के लिए, वो एक अमर है और उसको कहते हैं तवाफुक दाखिली, यानी जिस चीज के मुताल्लिक आप गौर कर रहे हैं, जो अमल आप कर रहे हैं, जो बोल रहे हैं, जो सुन रहे हैं, जो समझ रहे हैं, उससे आप मुत्तफिक भी हो, विफ हो, तवाफुक हो, कंसिस्टेंसी हो, यानी ऐसा नहीं है कि कहा कुछ जाए समझे कुछ और, कहा जाए कुछ और मगर समझने वाला उसको किसी और अंदाज़े फिक्र में ले जाकर समझे। तो उमूमन ऐसा होता है कि उस वक्त मसाइल समझ में नहीं आते। ये एक इस्तिलाह है फलसफे की, तवाफुक दाखिली, कि आपके इनर फीलिंग्स, आपके अंदरूनी एहसासात और जज्बात मुआफ़िकत कर जाएं आपकी फिक्र से। तराने को दोस्त रखता हूं तो दिल साथ दे, जबान साथ दे, अमल साथ दे, एहसासात साथ दें, फिक्र साथ दे। ऐसा नहीं कि जबान से कह दिया आप अमल न कर सके, एहसासात से जाहिर न कर सके। बिल्कुल उसी तरह आपने कहा मैं किसी बात को पसंद नहीं करता हूं मगर दिल उधर रागिब हो रहा है, तो तवाफुक दाखिली के न होने की वजह से इंसान का कोई अमल किसी पैमाने पर पूरा नहीं उतरता। इसलिए आज की हद तक अगर आपके मालूमात में इजाफा कर सकूं तो एक लफ्ज को उन्वान ही में सुन लीजिए कि हर इल्म की एक ख्वाहिश है, बायोलॉजी, बॉटनी, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी,
طبقات الارض کا علم، حیات کا علم، حیاتیات، نباتیات، جتنے علوم، ہر علم میں کمال یہی ہے کہ ایک جملے سے دوسرا جملہ، ایک پوائنٹ سے دوسرا پوائنٹ، ایک فکر سے دوسری فکر، اور ایک مقصد سے دوسرا مقصد متفق و ہم آہنگ رہے. ورنہ وہ علم نہیں کہتے اس کو، اس کو علم نہیں کہتے. اگر مختلف طبقات میں انسان کو تقسیم کر دیا جائے تو انسان تقسیم ہو جائے گا، انسان تقسیم ہو جائے گا. جیسے یہ گھر کی زندگی، یہ باہر کی زندگی، یہ مسجد کی زندگی، یہ دوستوں کے ساتھ کی زندگی، یہ بچوں کے ساتھ کی زندگی، یہ تو تقسیم ہو سکتا ہے انسان. مگر آپ کو معلوم ہے قدرت کا راز یہ ہے کہ اگر کوئی دریا کی گہرائی میں تختہ بندی کر دے اور چاہے کہ کمپارٹمنٹس بنا دے پانی کے، تو وہ نہیں بنا سکے گا. غواص سمندر میں تختے لگا کر کوئی کمپارٹمنٹس نہیں بنا سکتا، حصے الگ الگ نہیں کر سکتا. بالکل اسی طرح اگر فطرت انسانی کو عالم اکبر کا ہم آہنگ ہونا ہے تو جو عبادت ہے وہ محبت ہو، جو محبت ہے وہ خدمت ہو، جو خدمت ہے وہ تلاش معاش ہو، جو تلاش معاش ہے وہ گھریلو زندگی ہو، جو گھریلو زندگی ہو وہ باہر کی زندگی ہو. اس طرح سے انسان صحیح معنی میں ہم آہنگی پیدا کرتا ہے. اس کو کہتے ہیں توافق مزاج، کہ مزاج میں موافقت آ گئی، مزاج میں موافقت آ گئی. اور جب یہی توافق مزاج بڑھ جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں سنخیت. سین نون خے یہ تے، سنخیت. اس لیے کہ کسی چیز کا کسی چیز سے ہم آہنگ ہو جانا، کسی چیز کا کسی چیز کے ہم مزاج ہو جانا. سنقیت، آگ میں کاغذ میں، آگ کاغذ کو جلا دیتی ہے، سنقیت ہے. آگ کو پتھر پہ رکھو تو پتھر جلے گا نہیں، سنقیت نہیں ہے. بالکل اسی طرح فطرت انسان جس کام کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرے اس کے لیے سنقیت بھی ہو. اور آپ کو آمادہ کیا گیا ہے اللہ کی بندگی کے لیے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، نہیں پیدا کیا جن و انس کو مگر عبادت کے لیے. اگر آپ میں اور عبادت میں سنخیت نہ ہو، اگر آپ میں اور عبادت میں توافق داخلی نہ ہو، اگر آپ میں اور عبادت میں ہم آہنگی نہ ہو، تو وہ سجدے ریا کے سجدے ہوں گے، وہ سجدے دکھاوے کے سجدے ہوں گے، وہ سجدے نمائش کے سجدے ہوں گے، وہ عبادت قابل ذکر نہیں ہوگی، وہ پورا عمل رد کر دیا جائے گا. اور آپ حیران اس دن ہوں گے جبکہ نام اعمال میں آپ کے کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ مضمون تھا جس کو میں عنوان کی صورت میں پیش کر رہا تھا کہ اس کو کہتے ہیں توافق داخلی کا ہونا ضروری ہے، ہم آہنگی کا ہونا ضروری ہے کہ آپ مختلف کام کریں مگر اندر رشتہ تو ہو، تعلق تو ہو، ربط تو ہو.
तो अगर वो रब सारे कारोबार में तौहीद से आ रहा है तो है, अदल से आ रहा है तो है, नबुव्वत से आ रहा है तो है, रब है, यानी कोई मरबूत करने वाली चीज हो। इसी वास्ते हमारे पास उसूल काफी में किताबुल ईमान वल कुफ्र को जब शुरू किया मोहम्मद इब्ने याकूब कुलैनी ने, तो उसमें पहला बाब कायम किया दाएमुल इस्लाम, इस्लाम के सुतून, इस्लाम के सुतून का बुने अल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बिना पांच चीजों पर। अब चार चीजें तो वो हैं जो बजाहिर एक दूसरे से अलग हैं, पांचवीं चीज वो है जो मरबूत करने वाली है, विलायत है, जोड़ने वाली है, एक को दूसरे से नजदीक करने वाली है, का नमाज, रोजा, हज, जकात, विलायत, विलायत कंट्रोल है, विलायत कंट्रोल है, मोहब्बत, कुर्बत, नमाज से रोजा, रोजे से हज, हज से जकात, बंदगी से बंदगी, जिंदगी से जिंदगी मिलती है विलायत की वजह से। और इसी को जब सही बुखारी शरीफ में लिखा तो उन्होंने भी कहा बुने अल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर है, नमाज, रोजा, हज, जकात और ला इलाहा इल्लल्लाह। जाहिर है हमको कोई एतराज नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह को वो अगर समझें कि वो सबको मिलाने वाली चीज है तो यकीनन हमारा ईमान भी यही है, और अगर हमने कहा कि विलायत तो हम कोई ला इलाहा इल्लल्लाह से मुख्तलिफ नहीं है, इसलिए कली की बहस थी इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, अल्लाह वली है, अल्लाह वली है, विलायत मुतलका वहीं से शुरू होती है। विलायत मुतलका वहीं से शुरू होती है। और मैं अब अपनी गुज़िश्ता तकरीर से मुसलसल हो गया कि विलायत का आगाज ज़ाते वाजिब ने अपने इसमें गिरामी से किया है, अल्लाह वली, उसके बाद कहा रसूल वली। एक मकाम पर गुफ्तगू हो चुकी थी, तीन दो दिन पहले कह चुका हूं, जो कुरान मजीद के 32वें सूरे में सूरह अलिफ लाम मीम तंजील में एक इशारा किया गया मा लकुम मिन दून ही मिन वलीम वला शफी, उसके मा दून न वली है न शफी है, मगर जिसको इज्न दे दे और माजून बनाए तो वली भी है और शफी भी है। जिसको इज्न दे दे वो वली भी है और शफी, और यही वो विलायत और शफात है कि जो इंसान को मुख्तलिफ उमूर में मरबूत रखने की कोशिश करती है कि विलायत के जरिए से हम मरबूत हो जाते हैं, विलायत के जरिए से हम मरबूत हो जाते हैं, बंदगी खुदा की है, विलायत का तकाजा यही है, बंदों की खिदमत है, विलायत का तकाजा यही है, मजलिस है, विलायत का तकाजा यही है, घरदार की फिक्र है, विलायत का तकाजा यही है। तो विलायत ने आपको मरबूत कर रखा है, मिला कर रखा है, और यही वो चीज है कि जिससे हम अपने सारे उमूर में एकसानियत और हम आहंगी पाते हैं। अब यही विलायत है कि जिसको एक मरतबा फिर आप समझे तो मैं अपने उनवान पे आ जाऊं। विलायत के माना बार बार मैं कह चुका हूं, लुगत उठा के देखिए, विलायत के माना में लोग बड़े परेशान हैं। विलायत के माना नजदीकी, फकत नजदीकी, कुर्ब, विलायत कुर्ब, जितनी ज्यादा नजदीकी उतनी कवी विलायत,
जितनी ज्यादा नजदीकी उतनी विलायत कभी, और जितनी दूरी उसी तरह से विलायत कम होते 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 अब हयात में भी कमजोरी आती है। तो इसी तरह विलायत जिसकी कवि है हयात कवि है, वली कमाल पर है तो हयात कमाल पर। फिर समझ लीजिए इसको, ताकि इसके बाद हम तीन ही तकरीरें हमारी बाकी हैं, और जाहिर है कि वक्त नहीं रहेगा, और फिर मुझे नहीं मालूम कितने जमाने तक, कितने अरसे तक रोक दिया जाएगा तकरीरों से मेरी नासाजी मिजाज की वजह से। इसलिए इन बयानात को मैं समझता हूं कि मैं अपनी हद तक गनीमत ही समझता हूं कि जितना वक्त भी इस तरह से बसर हो जाए। विलायत क़ुर्ब है, विलायत नजदीकी है, नियरनेस नजदीक होना। विलायत मुत्तसिल होना, विलायत सामने आना। तो आपने देखा जितना क़ुर्ब कमाल से है उतना ही आईने की तजल्ली को कबूल करेगा, तो उतना ही रुख खालिक की तरफ होगा। अब एक मकाम है और वो एक लफ्ज को बतलाने के लिए आपका समझा हुआ मसला है, लेकिन समझाना चाहता हूं। आपने आफ्ताब के मुकाबले में आईना रख दिया, पहले उस आईने का रुख एक दरख्त की तरफ था, आपने आईने को देखा दरख्त है, किसी ने आईने के रुख को बदल दिया दीवार की तरफ, कहा उसमें दीवार है, किसी ने आईने को बदल दिया दरवाजे की तरफ, अब आईने में दरवाजा है, किसी ने आईने को बदल दिया आफ्ताब की तरफ, अब वो आफ्ताब, यानी आफ्ताब पहचाना गया आईने में। तो जिस